क्या आप जानते हैं कि आप हमारी वेबसाइट से नुस्खा प्रिंट कर सकते हैं वहाँ आप जरूरत के मुताबिक तादाद तब्दील कर सकते हैं या मिर्च बढ़ा या घटा सकते हैं इस नुस्खे के वेब पेज का लिंक जैल की तफसील में है डिवाइस के मुताबिक गेयर आइकॉन या दूसरे मेन्यू से सुर्खियाँ तब्दील कर सकते हैं ये नुस्खा तीन लोगों के लिए है अगर आपने नुस्खे को तब्दील किया है तो बर करम उन मुख्तारों को इस्तेमाल करें एक प्याले में एक कप झींगे लें इस पर दो बड़े चम्मच लीमू का रस डालें आधा बड़ा चम्मच नमक छिड़क लें तमाम झींगों के साथ अच्छी तरह मिक्स करें आधे घंटे तक मैरिनेट के लिए रख दें दरमानी आंच पर आधा कप तेल गरम करें एक बड़े कटे हुए प्याज का चौथा हिस्सा शामिल करें गहरा भूरा होने तक भून लें एक बार ब्राउन होने पर पैन से हटा लें यह हम बाद में गार्निश करने के लिए इस्तेमाल करेंगे बाकी तेल में दो तेज पात के पत्ते डालें आधा चम्मच जीरा डालें चार लौंग शामिल करें दार चीनी शामिल करें दो काली इलायची खोल कर डालें और थोड़ा सा भूनें। बाकी कटे हुए प्याज को शामिल करें हिलाते हुए भूनें जब तक के प्याज का रंग कदरे तब्दील हो जाए चाय का चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट शामिल करें प्याज हल्का सुनहरी होने तक भुने मैरिनेट किए हुए झींगे शामिल करें जब तक झींगे सुनहरी होने लगे तब तक भुने एक चाय का चम्मच धनिया पाउडर डालें आधा चाय का चम्मच सुरख मिर्च पाउडर डालें एक चौथाई चाय का चम्मच हल्दी पाउडर शामिल करें अच्छी तरह से मिलाएं। दो दरम्याने टमाटर का पेस्ट डालें एक चाय का चमच हरी मिर्च का पेस्ट डालें अच्छी तरह से मिलाएं। ढांपे और पकने दें तकरीबन पांच मिनट के बाद ढक्कन उतारकर हिला लें जब तक पानी खुश्क होने लगे तब तक उबालें जब पानी खुश होने लगे तो उसमें तीन कप पानी शामिल करें और उबलने दें डेढ़ कप भीगे हुए चावल डाल दें दो चम्मच नमक शामिल करें जब तक पानी खुश होने लगे उबलने दें पानी खुश्क होने लगे तो धनिया और लाल प्याज डाल लें ढांपें और पांच मिनट तक पकने दें तकरीबन पांच मिनट के बाद पुलाव तैयार हो जाएगा